गांव के चौक के दिल में शेरू चार पैरों पर आतंक भौंकने की एक सिम्फनी जारी करता है, क्योंकि वह अपने क्षेत्र पर हावी होता है। चौकोर शेर की अंतहीन खोज के लिए एक मंच बन जाता है। हर बिल्ली उसकी निरंतर खोज में एक क्षणिक लक्ष्य। शांत अवज्ञा में झुनझुनी बिल्ली रणनीतिकार छायादार कोने में स्थिर बैठती है, अराजकता की दुनिया में एक परिहार की माहिर। लगातार बारिश के नीचे झुनझुनी कांपती है, उसकी भेद्यता उजागर होती है। शेरू, उसकी आंखों में सहानुभूति की एक झलक, हिचकिचाता है, फिर फैसला करता है। अचानक गर्मजोशी दिखाते हुए शेरू अपना छाता बढ़ाता है, आश्रय और सुलह की पेशकश करते हुए। दुश्मनी बहुत कर ली, अब दोस्ती कर लें। शांत गांव की सड़क पर शेरू और झुनझुनी एक दूसरे के बगल में चलते हैं, एक खुशहाल गति स्थापित करते हैं। गांव के बच्चे उनके चारों ओर कूदते और खेलते हैं, उनकी हंसी गूंजती है। देखो, शेरू और झुनझुनी कितने अच्छे दोस्त हैं। झुनझुनी बच्चों को गर्मजोशी से मुस्कुराती है, उसकी आंखों में दयालुता और खुशी झलकती है।